नमस्कार मेरे प्यारे भाई बहनों, कैसे हैं आप लोग। बालाजी की जय जयकार करेंगे और वीडियो को आगे बढ़ाएंगे। तो आज हम निकल पड़े हैं बाजार करने, जहां पर मिलता है सारा पूजा का सामान। पता नहीं क्यों दोस्तों, 2-3 दिनों से मेरे मन में बार बार आ रहा था कि मुझे मंदिर के लिए बहुत सारा सामान लाना है, बहुत सारी चीज़ों को रिप्लेस करना है। तो मैंने बस फटाफट से निकल लिया है। हालांकि मेरे पति देव बार बार पूछे थे अचानक से क्यों, पर ये अचानक से नहीं था। पिछले 1 हफ्ते से मेरे दिमाग में लगातार आ रहा था कि मुझे बहुत सारी चीज़ें शॉपिंग करनी है। जैसे कि सबसे पहले हम पहुंच गए यहाँ पर बजरंगबली का झंडा लेने के लिए, जो पहले से हमारे छत पे लगा हुआ था। बारिश की वजह से उसका कलर बहुत हल्का हो गया था और वो कहीं कहीं से ख़राब भी हो गया था, तो मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था। आज हमने लिया है बालाजी का नया झंडा, 2 मुंह वाला। उसके बाद हम आगे बढ़े। अब हमें चाहिए था खाटू बाबा का झंडा, साथ ही साथ यहाँ पर हमें चाहिए था श्री राम जी का झंडा। तो खाटू बाबा का झंडा यहाँ पर मिलना थोड़ा मुश्किल हो रहा था, लेकिन जय श्री राम का झंडा हमें मिल गया है। अब नेक काम करने निकले थे तो दादी बहुत भूखी थी, तो सोचा क्यों ना इनकी सेवा कर दी जाए। तो दादी को मैंने पिलाई है लस्सी। तो दोस्तों, इस तरह से जब कभी भी कोई मांगने वाले मिलते हैं ना, खासतौर से जब वो ऐसे मौसम मिले जब बहुत ज़्यादा गर्मी हो या फिर बहुत ज़्यादा सर्दी हो, जिसमें कि उनके जीने मरने की बात हो जाती है, तो उस टाइम उनकी मदद ज़रूर करनी चाहिए। तो इसी तरह से यहाँ पर बहुत सारे लोग थे जो कह रहे थे 5 रुपये दे दो, 10 रुपये दे दो। तो हमें ज़्यादा अच्छा लगा कि इसकी बजाय उन्हें हम कुछ खिला पिला दें, उसमें ज़्यादा शांति मिलती है। तो यहाँ पे लस्सी पिला करके मुझे बहुत अच्छा लग रहा था इन लोगों को। तो मैंने 1-2 लोगों को और पिलाने के बाद मेरे मन में आया कि क्यों ना मैं दादी को दोबारा से पूछ लूँ, उनके साथ कोई और है तो वो भी पी लेगा। फिर मैं बाहर की ओर गई, पर रास्ते में दादी मुझे दिखी ही नहीं। पता नहीं कितना दूर निकल गई थी या कहाँ चली गई थी। तो दूर अब दोस्तों, अगर बात करते हैं श्री राम के ये झंडे की, अगर आपको अपने घर में लगाना है तो मात्र 100 रुपये में या 120 रुपये में आपको ये झंडे मिल जाते हैं। तो बहुत ही सस्ते हैं। तो मैं तो कहती हूँ हर किसी को अपने घर की छत पे या फिर अपने घर पे ज़रूर इन झंडों को लगाना चाहिए। यहाँ श्री राम जी का जो मैंने झंडा लिया है ये 120 का है। इसी तरीके से जो हनुमान जी का लिया था वो भी 120 का था। 60 रुपये 70 रुपये के भी आपको मिल जाएंगे, जो थोड़ा क्वालिटी उनकी डाउन होगी। साथ ही साथ हमने लिया यहाँ पर ये गमछा, जिस पे श्री राम और ओम नमः शिवाय लिखा हुआ था। तो हमें ऐसा लग रहा था कि ये जब हम मंदिर वगैरह जाते हैं या पूजा करते हैं तो हमारे पास ये होना चाहिए। तो बस आज दिल किया कि सारी शॉपिंग जो है इस तरीके की ही करनी है। अब दोस्तों, साथ ही साथ मैंने यहाँ पर लिया मम्मी यानी अपनी सासू माँ के लिए नाइटी, क्योंकि उनको ये बहुत पसंद है और गर्मी में उन्हें इसमें बहुत आराम मिलता है। तो मुझे लगा इसे भी एक बहुत बड़ा पुण्य का काम होगा, बिकॉज उनको जो चीज़ पसंद है वो उन्हें देनी चाहिए। तो घर आने पर मम्मी भी बहुत खुश हो गई, क्योंकि दोस्तों आज दिन मंगलवार का है, तो बहुत ही अच्छा दिन है इस झंडे को बदलने का। तो इस तरीके से हमने मंदिर में उस झंडे को चढ़ाया और ये पुराने झंडे को उतार करके नए हमारे बजरंगबली का बालाजी का झंडा हम जो है आज लगाने जा रहे हैं। इस बार जो हमने लिया है वो 2 मुंह वाला झंडा लिया है। पिछली बार जो था वो सिंगल था, 1 मुंह वाला था। और ये देख सकते हैं हमारे हनुमान जी कितने सुंदर लग रहे हैं, कितने प्यारे लग रहे हैं। तो फटाफट से इन्हें हम लगा देंगे। इसका ध्यान रखना है आपको कि जिस छड़ी में, जिस लकड़ी में आप झंडा लगाते हैं वो बांस की हो तो बहुत अच्छा माना जाता है। तो इसलिए हमने यहाँ पर बांस की लकड़ी ही प्रेफर की है। अब यहाँ पर अच्छे से लगा करके आपको दिखाएंगे कितना सुंदर लगता है। आपके घर में अगर बालाजी का, हनुमान जी का, श्री राम जी का झंडा लगा रहता है ना, तो क्या हमारे ऊपर देवी देवताओं का आशीर्वाद हमेशा बना रहता है। कोई भी नकारात्मक शक्ति जब होती है ना, वो ऊपर से चली जाती है, हमारे घर में नहीं आती है। तो अपने घर की सबसे ऊंचाई पर आप झंडा जरूर लगाएं। गाइस, आज बहुत ही खुशी का दिन है, बिकॉज कई दिनों से मैं सोच रही थी कि कब हमारा झंडा जो है नया लगेगा, रिप्लेस होगा, बिकॉज वो वाला झंडा बारिश में भींग भींग के पुराना हो गया था। तो एक हमारे बजरंगबली लहरा रहे हैं वहाँ पर, देखिए कितने सुंदर प्यारे प्यारे से लग रहे हैं। और एक श्री राम जी का झंडा है, वो मैं आपको दिखाती हूँ। पतिदेव जो भी मेरे लगा रहे हैं वो देखिए वहाँ पर। चलिए पास से दिखाती हूँ। कह रहे यहाँ पर हाइट की जरूरत नहीं थी क्या है? सुंदर सा प्यारा सा श्री राम जी का झंडा यहाँ पे लहरा रहा है। तो दोस्तों, अब जाके मेरा मन शांत हुआ है, जो मैं चाहती थी वो हो गया। फाइनली यहाँ पर श्री रामचंद्र जी का झंडा जो सबसे आगे है और हनुमान जी का झंडा जो है वो सबसे ऊपर और सबसे पीछे साइड में लगा हुआ है। तो इस तरह से हमारे दोनों बड़े बड़े देवता हमारे घर पर हैं और हमें अब बहुत अच्छा, बहुत आराम लग रहा है, बहुत शांति लग रही है।
तो दोस्तों, अगर आप भी अपने घर का झंडा बदलना चाहते हैं तो ध्यान दें कि पुराना झंडा उतारने से पहले आप नया झंडा ज़रूर लेकर के आ जाएं। उसके बाद उसके मंदिर में पूजा करें। चाहे तो आप किसी तीर्थ स्थान से भी उसे पूज कर ला सकते हैं। उसके बाद इस तरीके से बांस की लकड़ी में आपको पहले झंडे को अच्छे से फंसा लेना ताकि वो हवा से उड़े ना। और उसके बाद घर की ऊंचाई पर, जो भी घर की ऊंचाई वाली आपकी जगह है, वहाँ पर झंडे को लगा देना है। ध्यान रहे किसी लोहे के रॉड में झंडे को नहीं लगाना है। इसके दो नुकसान होंगे। पहला कि आपका झंडा जल्दी खराब हो जाएगा, दूसरा इससे वास्तु दोष भी लगता है। तो बांस के डंडे में ही लगाएं, बहुत अच्छा, बहुत उत्तम माना जाता है। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। आशा करती वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दें, कमेंट में बालाजी की जय जयकार करना मत भूलिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही प्यारे प्यारे वीडियोस आपको देखने को मिलते रहे। तो आज का वीडियो अंत तक देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री बालाजी महाराज। हर हर महादेव।